अगर आप भी किसी से प्यार करते हैं तो उससे जुड़े ये इंटरेस्टिंग फैक्ट्स जरूर जान लें। और अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो जरूर सब्सक्राइब कर लें। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। प्यार में पड़ते ही आप अपने दोस्तों से दूर होने लगते हैं। साइकोलॉजी कहता है कि आप जितना अपनी फीलिंग को छिपाएंगे प्यार उतना ही बढ़ता जाएगा। अगर आप किसी के बारे में बहुत ज़्यादा सोच रहे हैं तो गारंटीड वो इंसान भी आपके बारे में ही सोच रहा है। तुम्हें दिल से चाहने वाला तुमको कभी अकेला नहीं छोड़ेगा, चाहे परिस्थितियाँ कैसी भी क्यों न हों। जो कपल दिन में कम से कम 10 मिनट तक एक दूसरे के साथ हंसी मजाक करते हैं उनका रिलेशन हमेशा अच्छा बना रहता है। यह तय करने के लिए कि आप किसी को पसंद करते हैं या नहीं, इसमें केवल 4 मिनट का वक्त लगता है। प्रेमी या प्रेमिका का हाथ पकड़कर चलने से थकान और टेंशन दोनों ही कम होती हैं, ये मनोवैज्ञानिक सच है। सामान्य इंसान को शादी से पहले कम 7 बार किसी न किसी से प्यार होता है। दुनिया भर में प्रतिदिन लगभग 30 लाख लोग अपने पहले डेट्स पर जाते हैं। जब भी आप रोमांटिक मूड में होते हैं आपका दिमाग कम काम करता है। जब दो प्रेमी एक दूसरे की आंखों पर नज़र रखते हैं तो उनके दिल की दर जोरों से धड़कती है। अगर आप किसी को हमेशा खुश देखना चाहते हैं तो इसका मतलब है कि आप उससे बहुत ज़्यादा प्यार करने लगे हैं। अगर आप उनके भेजे मैसेज बार बार पढ़ते हैं तो 100% आप उनको चाहने लगे हैं। प्रेमी या प्रेमिका अगर एक साथ हों तो वो थोड़ा धीरे धीरे चलने लगते हैं। लड़के आई लव यू बोलने में ज़्यादा देर नहीं लगाते, लेकिन लड़की आई लव यू बोलने में बहुत टाइम लेती हैं। सर्वे कहता है कि प्यार में धोखा देने वाले लोगों की IQ बहुत कम होती है। ब्रेकअप के बाद पुरुषों को महिलाओं से ज़्यादा दर्द होता है। लड़की अगर प्रपोज ठुकरा दे तो दिल में चोट के जैसा दर्द होता है। प्यार में पड़ने वाले लोगों की कार्य क्षमता थोड़ी कम होती है। इंसानों की तरह हंस भी पूरी ज़िंदगी एक ही जीवन संगनी के साथ ही रहते हैं। अपने लवर को गले लगाना पेन किलर जैसा काम करता है, इससे आपके मन का स्ट्रेस और टेंशन कम हो जाती है। वैज्ञानिकों का मानना है कि प्यार इंसान के दिमाग में एक ऐसी जगह बना लेता है जहां उसे परम सुख की अनुभूति होती है। वीडियो पसंद आई तो लाइक शेयर सब्सक्राइब। मिलेंगे अगली वीडियो में। जय हिंद।